दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं किसान भाइयों पर उधर तो बारिश की मार पड़ रही है और अब कोरोना का कहर भी उन पर भारी पड़ रहा है। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे बारिश की मार से अभी किसान भाई उबे नहीं थे कि उसके ऊपर से कोरोना की मार पड़ गई, तो बहुत ही ज्यादा नुकसान कर कोरोना वायरस की वजह से किसान को हो रहा है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे चावल और सोयाबीन पर कोरोना वायरस की मार। ठीक है दोस्तों, बहुत ज्यादा किसान परेशान है क्योंकि जब से पूरा ये हम सब जानते हैं कोरोना वायरस के चलते पूरी आयात निर्यात पूरी दुनिया का आयात निर्यात ठप हो चुका, तो इससे किसानों को बहुत ज्यादा मार पड़ी है। पहले बात कर लेते हैं चावल की। दोस्तों जो कि किसान भाइयों के जो भी रेट मिल रहे थे चावल के 1400 रुपए से घटकर कुल 2300 रुपए रह गए हैं। क्यों इसका असर दोस्तों इसका असर इसलिए पड़ा है क्योंकि जो ईरान बासमती चावल जाता था उस पर रोक लग गई है कोरोना वायरस की वजह से, जिससे मतलब किसानों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। जैसा कि हम सब जानते हैं भारत बासमती चावल उगाने में नंबर 1 है और जहां तक कि सबसे ज्यादा है पंजाब। ठीक है, तो बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है कोरोना वायरस के चलते क्योंकि सबसे ज्यादा जो चावल का बासमती चावल का निर्यात होता था वो ईरान होता था। ईरान में हमारे सबसे ज्यादा चावल जाते थे, तो उसका बहुत बड़ा नुकसान होता है। कम से कम 35% चावल जो ईरान में जाते थे, सरकार ने उस पर रोक लगा दी है। सरकार ने उस पर रोक लगा दी और भी बहुत सारे नुकसान हो रहे हैं। अब दूसरी बात कर लेते हैं सोयाबीन की। तो जैसा कि हम सब जानते हैं सोयाबीन मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा उगाया जाता है। पोल्ट्री हम सब जानते हैं कोरोना वायरस के चलते पोल्ट्री उद्योग में बहुत ज्यादा कमी आई है, उससे सीधा असर हमारे सोयाबीन किसानों पर पड़ रहा है क्योंकि जितने ज्यादा उत्पाद होते हैं पोल्ट्री, जितने ज्यादा खाने के उत्पाद होते हैं मुर्गियों के या पोल्ट्री के, वो सब सोयाबीन से बनते हैं, तो ये बहुत ज्यादा नुकसान इसमें हो रहा है। तो तीसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। अभी मेरे एक किसान भाई को मशीन लेनी थी, फ्रंट रिवर वाइंडर की उसको लेना था, तो उसने बहुत जगह कंपनियों को फोन किया और उसको वो मशीन नहीं मिल पाई। जहां भी फोन करते थे तो सब यही कहते थे कि भाई एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिल्कुल बंद कर दिया गया, आयात निर्यात सरकार द्वारा बिल्कुल रोक दिया गया। तो बहुत ही ज्यादा नुकसान किसान भाइयों को हो रहा है और आगे भी होगा। गेहूं की फसल काटने के लिए मशीन उपलब्ध नहीं हो पा रही है क्योंकि ज्यादातर जो मशीन एग्रीकल्चर टूल्स के पार्ट बनते हैं वो इटली, जर्मनी और चाइना से आते हैं। पूरी तरह भारत ने इस पर रोक लगा दी है। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही था कि पहले तो किसान को बारिश ने मारा, अब कोरोना वायरस भी पूरा कहर बनकर ढा रहा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही।